Hello dear students, today we are going to cover a topic from module 3, which is spreading coefficient. When we place a drop of oleic acid on the surface of water, तो क्या होता है? जो oleic acid होता है, वो एक film बना लेता है over the surface of your water. Why this basically happens? This happens because the adhesive forces between oleic acid and water molecule, they are greater than the cohesive forces which basically exist between the like molecules. Normally substances spread kab karte hain? When either they have higher number of polar groups, jaise ki oils mein COOH group ya OH group bahut high number mein hota hai, which make them easy to spread over water. Or the other reason जो हमने अभी discuss किया कि cohesive forces molecules की interaction के they are weaker than the adhesive forces of attraction. Molecule prefer to form forces of attraction with unlike molecule instead of them having that forces of attraction between the like molecule. So spreading coefficient होता क्या है? This is a coefficient which will give us a clear indication कि हमारा substance दूसरे given substance पे spread करेगा कि नहीं करेगा. So if we list the applications of spreading coefficient holds a very important role in the field of pharmacy, as it helps us to understand the stabilization of emulsions. Secondly, it helps us in absorption of medicament from the preparations for local application on the skin. So if we want to calculate what a spreading coefficient is, हमें पता है स्प्रेडिंग कोफिशियंट कोई भी लिक्विड स्प्रेड कब करता है, जब अधेसिव फोर्सेस ऑफ अट्रैक्शन इंक्रीज कर जाते हैं फ्रॉम द कोहेसिव फोर्सेस ऑफ अट्रैक्शन. सो इफ वी वांट टू कैलकुलेट अ स्प्रेडिंग कोफिशियंट, हमें फाइंड आउट करने पड़ेंगे अधेसिव फोर्सेस ऑफ अट्रैक्शन, सेकेंडली हमें कोहेसिव फोर्सेस ऑफ अट्रैक्शन फाइंड आउट करने पड़ेंगे. सो फर्स्ट लेट्स फाइंड आउट व्हाट्स द वर्क ऑफ अधेशन. अगर हम वर्क ऑफ अधेशन फाइंड आउट करना चाहते हैं, if you look over here, this is a hypothetical example. This hypothetical cylinder has a surface area of 1 cm². Here we have two different liquids, liquid L and liquid S. Let's assume that the interfacial tension between these two liquids is this. Whenever we write down the interfacial tension, we will always write down about the two liquids. On the other hand, when we have to write down the surface tension, which we have written over here, जो हमने यहाँ पे लिखी है, surface tension में we neglect the gaseous phase. Gaseous phase को हम symbol में neglect कर देते हैं. So we just write down only one phase जो हमारे पास sample था. So in this cylinder where we have two liquids, liquid L and liquid S, liquid L is spreading over my liquid S, so the interfacial tension is rho SL. Now if we want to find out the work of adhesion, we have to separate these two liquids from this interface. जब हम यहाँ से इन दोनों liquids को separate करेंगे, what will we get? We will get two cylinders जिनका cross-sectional area 1 cm² के बराबर ही होगा, but now interfacial tension ना exist करके we will have two surface tensions over here, क्योंकि हमारे पास two surfaces बन गई हैं. The first surface will have the surface tension of rho L, क्योंकि ये हमारा L लिक्विड था. सेकेंड की रो S. सो माई वर्क ऑफ अधेशन विच विल बी W A, इट विल बी इक्वल टू सरफेस टेंशन ऑफ
my first liquid plus surface tension of my second liquid minus the interfacial tension. This is my work of adhesion. कितना वर्क मुझे करना पड़ा, जो न्यू सर्फेसिस मैंने जनरेट की उनकी क्या टेंशन है, माइनस जो ऑलरेडी एग्जिस्टिंग इंटरफेस थी उसकी क्या टेंशन थी. ऑन द अदर हैंड, इफ आई वॉन्ट टू कैलकुलेट द वर्क ऑफ कहेशन, हियर दिस इज माई हाइपोथेटिकल सिलेंडर विद अ सर्फेस एरिया ऑफ 1 cm². कोहेजन की बात कर रहे हैं बिटवीन ओनली लाइक मॉलिक्यूल्स है, सो आई एम हैविंग ओनली वन लिक्विड ओवर हियर. इस लिक्विड को मैंने टू में सेपरेट करना है. सेम लिक्विड में कोई टेंशन नहीं होती, सो आई एम नॉट हैविंग एनी टेंशन ओवर हियर, इंटरफेशियल टेंशन. आई एम सेपरेटिंग इट इंटू टू पार्ट्स, सो आई विल गेट टू सर्फेस टेंशन, और दोनों सर्फेस टेंशन सेम होंगी बिकॉज मैं सेम मॉलिक्यूल्स को सेपरेट कर रही हूँ. So my work of cohesion will be equal to 2 rho L as I am generating two surfaces over here. So a liquid will spread. Liquid kab spread karega? When work of adhesion is greater than work of cohesion. Only then my liquid will spread. सो माई स्प्रेडिंग काफिशियंट जिसको मैं एस से डेजिग्नेट करती हूँ, दिस इज माई स्प्रेडिंग काफिशियंट, इट इज इक्वल टू वर्क ऑफ अधेशन माइनस वर्क ऑफ कोहेशन. हमने कैलकुलेट किया था वर्क ऑफ अधेशन किसके बराबर था, रो एल प्लस रो एस माइनस रो एल एस माइनस वर्क ऑफ कोहेशन किसके बराबर था, टू रो एल. सो इफ वी ओपन द ब्रैकेट आई विल गेट रो एस माइनस रो एल माइनस रो एल एस, और एस इज इक्वल टू रो एस माइनस रो एल plus rho ls. So my liquid will spread when s is positive. The liquid will not spread when s is negative. So if I want to make s positive, agar mujhe s ko positive karna hai aur mere liquid ko maine spread karna hai, my rho s has to be greater than rho l plus rho ls. And if I don't want my liquid to spread, my S has to be negative or rho S has to be less than rho L plus rho LS. This spreading coefficient jo initially hum log calculate karenge, that will be either positive or negative depending upon all these values. But as the time passes, हमारी जो दो लिक्विड्स हैं वो एक दूसरे को सेचुरेट करेंगे, सो देयर रो एस और रो एल विल चेंज विद टाइम बिकॉज एल लिक्विड विल ट्राई टू मूव इनटू एस डिपेंडिंग अपॉन इट्स म्यूचुअल सॉल्युबिलिटी एंड एस विल ट्राई टू मूव इनटू एल डिपेंडिंग अपॉन इट्स म्यूचुअल सॉल्युबिलिटी. तो जो सर्फेस टेंशन है दोनों की चेंज होगी. रो एल जो है, LS जो है, दैट विल नॉट चेंज बिकॉज दैट इज इंटरफेशियल टेंशन और वो इंक्लूड करता है दैट मिसेबिलिटी फैक्टर. सो विथ टाइम योर रो एस और रो एल विल चेंज, सो इट विल चेंज टू रो एस डैश और रो एल डैश. सो हो सकता है इनिशियली आपका S पॉजिटिव हो, विथ टाइम क्योंकि हमारा रो एस और रो एल चेंज हो रहा है, आपका S नेगेटिव भी हो सकता है. So initially मेरा liquid because spreading was positive, it was spreading. With passing time, जब दोनों liquid एक दूसरे में move करना start कर देंगे, there might be chances कि आपका spreading coefficient negative हो जाए and the liquid stops to spread. So the next topic is adsorption at the liquid interface. Liquid की interface पे adsorption किस तरह की होती है?
प्लीज नोट, एड्सॉर्प्शन इज डिफरेंट फ्रॉम अब्सॉर्प्शन. एक टर्म होती है एब्सॉर्प्शन. एब्सॉर्प्शन में वन फेज गोज इनटू द अदर फेज. एब्सॉर्प्शन इज अ सरफेस फिनोमिना. ये आपका सरफेस का फिनोमिना है जो कि सरफेस पे ही वर्क करेगा. सो एट अ लिक्विड इंटरफेस, आपके पास दो लिक्विड्स हैं, लिक्विड ए एंड अ लिक्विड बी, और उन दोनों के बीच में एक इंटरफेस है. इफ़ यू ऐड अ थर्ड कंपोनेंट सी, उसमें आप थर्ड कंपोनेंट ऐड कर रहे हो, वो इंटरफेस पे कैसे एड्सॉर्ब करता है? व्हेन यू ऐड द थर्ड कंपोनेंट सी, वो तीन तरह से इफेक्ट शो कर सकता है. फर्स्ट इज इट कैन शो द पॉजिटिव एड्सॉर्प्शन, वो पॉजिटिव एड्सॉर्प्शन शो कर सकता है. दैट मीन्स आपका जो थर्ड कंपोनेंट आप ऐड करोगे वो आपकी इंटरफेस पे जाके अपने आप को अरेंज कर लेगा. इट विल हैव प्रेफरेंस टूवर्ड्स योर इंटरफेस. सेकेंड, योर थर्ड एडिशनल कंपोनेंट विल शो नेगेटिव एड्सॉर्प्शन. नेगेटिव एड्सॉर्प्शन का मतलब इंस्टेड ऑफ गोइंग ऑन दिस इंटरफेस इट विल मूव टू द बल्क. डिपेंडिंग अपॉन उसकी सॉल्युबिलिटी ए में ज़्यादा है या बी में ज़्यादा है, वो बल्क में मूव कर जाएगा. थर्ड, इट विल नॉट शो एनी एड्सॉर्प्शन, नो एड्सॉर्प्शन, वो कोई इफेक्ट शो नहीं करेगा. ठीक है बच्चे, सो इफ आई टेक थ्री एग्जाम्पल्स एंड प्लॉटिंग सर्फेस टेंशन विद कंसनट्रेशन ऑफ द एडेड सब्सटांस, जो मैं थर्ड सब्सटांस एड कर रही हूँ, दिस इज द कर्व शोन बाय द मॉलिक्यूल्स विच बेसिकली शो पॉजिटिव एड्सॉर्प्शन. जो पॉजिटिव एड्सॉर्प्शन शो करते हैं वो क्या करेंगे, वो मेरी इंटरफेस पे जाके अपने आप को अलाइन कर लेंगे. एंड एज सून एज दे गो ऑन द इंटरफेस और योर सर्फेस, वो क्या करेंगे, विद इंक्रीज इन देयर कंसनट्रेशन दे विल डिक्रीज द सर्फेस और इंटरफेशियल टेंशन. इसमें एग्जाम्पल आ जाती है आपके सर्फेक्टेंट्स की. सर्फेक्टेंट्स आपके इंटरफेस पे जाके अपने आप को, फॉर एग्जाम्पल आई एम एडिंग अ सर्फेक्टेंट टू द वाटर मॉलिक्यूल, वो वाटर मॉलिक्यूल के बीच में अपने आप को फिट इन कर लेंगे और उसकी विद इंक्रीज इन कंसनट्रेशन ऑफ सर्फेक्टेंट सर्फेस टेंशन को रिड्यूस कर देंगे. दिस इज द कर्व विच इज शोन बाय द मॉलिक्यूल्स विच शो नेगेटिव एब्जॉर्प्शन, जो कि सर्फेस पे ना जाके आपके बल्क में मूव करेंगे. इसमें एग्जाम्पल आ जाते हैं इलेक्ट्रोलाइट्स का. They will not reduce your surface tension, instead they can slightly increase your surface tension or they will not have any effect on your surface tension. Third category आ जाती है जो बिल्कुल कुछ नहीं करते, कोई effect नहीं होता उनका surface tension, neither ये increase or decrease. इसमें examples आ जाते हैं sugars और celluloses की. इनका effect क्या होगा, ये simply आपके liquid की viscosity को थोड़ा बहुत इंक्रीज कर देते हैं, अदरवाइज दे डोंट हैव एनी इफेक्ट ऑन द सर्फेस टेंशन. सो द नेगेटिव पॉजिटिव एड्सॉर्प्शन जो मॉलिक्यूल शो करेंगे, जो सब्सटेंस शो करेंगे, दे विल रिड्यूस योर सर्फेस टेंशन. नेगेटिव एड्सॉर्प्शन जो शो करेंगे, दे विल इंक्रीज योर सर्फेस टेंशन. पॉजिटिव वाले दे विल गो ऑन द इंटरफेस, दे विल गो ऑन योर सर्फ बल्क. थैंक यू सो मच.